तो भाई मैंने इस छोटी सी जगह पे अपना एक छोटा सा परिंदों का काम शुरू किया है। मेरी कल की वीडियो पे आप लोगों का इतना अच्छा रिस्पांस, उसके लिए आप सबका बहुत शुक्रिया। ये है रेड डव और इसके साथ बराबर में बैठी है सिल्वर डव। अक्सर कहा जाता है इन दोनों की क्रॉस ब्रीडिंग से बनाया है इस रेड पाइट डव को। अब इस बात में कितनी हकीकत है ये आप लोग कमेंट में बताएंगे। डव की टेल अक्सर छोटे पिंजरे में होने की वजह से इस तरह से टूट जाती है। अगर आप इन टूटे हुए परों को अलग कर देते हैं तो कुछ दिनों के बाद टेल दोबारा से बहुत अच्छी तैयार हो जाती है। आज मैंने अपनी इस छोटी सी जगह पे ये डव के और पेयर की एंट्री की है। इनको रखने की क्या वजह है वो मैं आपको किसी और वीडियो के अंदर बताऊंगा। ये मेरे पास अल्बिनो रेड आइज की एक फीमेल है, बहुत अच्छे साइज के अंदर है, हेल्दी है और बिल्कुल एक्टिव है। वीडियो देखने वाले किसी भाई को चाहिए हो तो कमेंट करें, मुझे एक इस तरह के केज की नीड है। इस फीमेल को फरोख्त करने के बाद मेरे लिए केज खरीदने में आसानी हो जाएगी। मैंने रेड पाइट डव से ही अपने काम की शुरुआत क्यों की, इस बात को जानने के लिए सब्सक्राइब करें, क्या मालूम आपको भी कोई फायदा मिल जाए।